हर साल की तरह इस साल भी कच्ची मेमन जमात भीमपुरा के जेरम अजीम शान महफिल मीलाद मुस्तफ़ा सल्लाम का इनका किया गया इस रूपर और महफिल के मुंतजिम आला नायब सदर कच्ची मेमन जमात भीमपुरा अब्दुल करीम गोदराई और जनरल सेक्रेटरी शकील अहमद बानोठिया थे इस मौके पर साहबजादा पीर मोहम्मद जायेद करीम कादरी सज्जादा नशी खान का दरबार आलिया कादरिया बेरा शरीफ ने शान रसालत के मौजू पर

व इन कलाम इन्लाबी या मनु सल वसलम तस्लिमा

नहायती वाजिबल एहतराम हाजरीन के राम अलकम वरह आज बड़ा पुरमसर्रत मौका है कि अल्लाह तबारक वाले ने हम सबको अपनी रहमतों से वजह कायनतायदार कायनत अज़ूर सरवरदालम सल्ह वसम के जश्न विलदत पाक की ख़ुशी में इकट्ठा होकर उनके तस्करे की महफल में शामिल होना नसीब फरमाया रबीजुल जलाल का जितना शुक्र अदा करें कम है कोई भी ऐसी महफिल जिसकी निष्बत हुजूर से जुड़ती हो कोई भी ऐसा लमह जिस लमे का ताल्लुक नस्बतें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो आपके तस्करे के साथ हो वो लमा वो घड़ी वो वक़्त वो जगह वो महफल कायनात की सबसे अजीम तर होती है और उसमें आने वाले लोग उसमें बैठने वाले लोग मालक, मालक के चुनीदा, चुनीदा होते हैं जाओ, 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 देखें एक मिसाल लेता हूं आपको मां बाप को सबसे ज्यादा मोहब्बत उल्फत और प्यार अपनी औलाद के साथ होता है बेटा हो या बेटी मां बाप के दिल के टुकड़े होते हैं वो माँ बाप के दिल के टुकड़े होते हैं वो और जब बेटे या बेटी की शादी का मौका हो तो माँ बाप उस मुसर्रत मौके में सिर्फ उन्हीं को बुलाते हैं जिन जिन, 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 जिन से वो चाहत रखते हैं जो उनके चुनीदा होते हैं माँ बाप के, के ये आज मेरी लखत जिगर या मेरे लखत जिगर कि जिस खातिर माँ बाप सारी जिंदगी तकलीफें उठाते हैं और अपनी औलाद को जवान करके दूल्हा या दुल्हन बनते हुए देखना चाहते हैं वो सबसे कीमती लम्हा होता है माँ बाप की जिंदगी में और उसमें वालदेन सिर्फ उन्हीं को बुलाते हैं जो उनके चुनिंदा होते हैं इसके अलावा और किसी को अपनी सबसे खुशी वाली महफिल में नहीं बुलाते ऐसा ही है एक मां बाप अपनी औलाद की सबसे कामिल खुशी में अगर अपने चुनिंदा को बुलाते हैं तो जो वजह कायनात है जिनकी वजह से मालिक ने पहचान बख्शी वो मालिक भी अपने महबूब की जश्न की मजलिस कायनात में चुनीदा होते हैं, उस उसकी कायनात में चुनीदा होते हैं वो ये नहीं देखता कि वो अमल में कितना बुलंद है वो ये नहीं देखता वो पारसाई में कितना अजीम दर है वो सिर्फ फकत इतना देखता है इसके दिल में मेरे मुस्तफा की अकीदत और मोहब्बत कितनी है वो अकीदत वो मोहब्बत वो प्यार वो उल्फत की बिना पे सारी खताओं को सरफे नजर करते हुए अपने महबूब की मोहब्बत की मजलिस में उनको आने की तौफीक बख्शता है उनको आने की एक बंदा कितना ही पारसा क्यों ना हो एक बंदा कितना ही नमाजी परहेजगार क्यों हो मगर वो अगर हमारी औलाद के साथ नफरत और रखता है नाम उसकी पारसाई को देखेंगे नाम उसके तक़वे को देखेंगे नाम उसकी नमाजों को देखेंगे नाम उसके ना माल और दौलत जाओ मनसब और उसके किसी रुतबे को देखेंगे हम हर चीज को उसकी पारसाई उसकी नमाजें उसके रोजे सब को ठुकरा देंगे अरे ये काबिल नहीं है मैं इसे अपनी खुशी में शरीक करूं। इसी तरह मालिक किसी की पारसाई किसी के रुतबे और मकाम को नहीं देखता अगर देखता है तो फकत बंदे के दिल में अपने महबूब की अकीदत और मोहब्बत को देखता है अकीदत और मोहब्बत को देखता है अजरीन मोहतरम मैंने आपके सामने कलाम मजीद की दो आयात मुबारक कुछ टुकड़ों में पढ़ने शर्फ का शर्फ हासिल किया अल्लाह अल-जलाल का पैगाम है अपने बंदों को अल्लाह का पैगाम है अपने बंदों कहा और कहलवाया भी अपने महबूब की जुबान से कि कुल इन कुम तो कि मेरे महबूब आप फरमा दें मेरे बंदों से कि कुल इनकुन तुम तो हिपून अल्लाह के, अल्ला के बंदो अगर अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो फत ऊनी मेरी इतबा और पैरवी करो युह बिब कुमल्ला तुमसे मोहब्बत और उल्फत फरमाएगा आजरीन मोहतरम अल्लाह तबारक व तआला को पाने के लिए शर्त है अल्लाह ने शर्त रखी है अपनी बारगाह में महबूब बनने के लिए अपने महबूब की मोहब्बत और पैरवी और मोहब्बत और पैरवी और मोहतरम हम कलमा पढ़ने से तो साहिब ईमान हो जाएंगे ला लाला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु वसल्लम पढ़ने से हम मुसलमान तो हो जाएंगे मगर हम मोमिन कभी नहीं बन सकते हम मोमिन कभी नहीं बन सकते मोहतरम मुसलमान और मोमिन में फर्क है मुसलमान कलमा गो को कहते हैं और मोमिन कलमे की तमाम शराइत को पूरा करने वाले को कहते हैं मोमिन कलमे की तमाम शराय को पूरा करने भाए वाले को, को कहते हैं आजरीन मोहतरम गो के जिसने कलमा ला इल्लल्लाह पढ़ लिया ला इल्लल्लाह पढ़ लिया वो लाजमन जन्नत में जाए जन्नत पे जाना उसके लिए यानी वाजिब हो जाती है उस बंदे के ऊपर जिसने, जिसने ला अला मोहम्मद पढ़ लिया मगर बगर, अब जरूरी यह है कि रफिजुल जलाल ने जो कायनात में फैसला किया कि मैं बैं, बैं, जै। अपने आप अपनी पहचान करवाऊं तो शैतान इबलीस उसके दिल में ये उसके दिल के अंदर ये एक ख्याल था कि मैं रब ज्यादा महबूब हूँ मैं रब का सबसे ज्यादा महबूब हूँ मगर अल्लाह तबारक व ने जब हजरत आदम सलाम की तख़लीक फरमाई हजरत आदम सलाम की तख़लीक फरमाई तो आदम वसल्लम की बरकत और तो वसीले से थी वसीले से थी, थी। तो इबलीस ने जब हजरत आदम अलैहि सलात व सलाम की तोहिन और बेअदबी की तो रब ने उसे अपनी बारगाह से निकाल दिया अल्लाह तबारक व ताला की अगर उसने अपनी कायनात में सबसे बेहतरीन चीज कोई बनाई है तो वो उसने इंसान बनाया क्या बनाया है इंसान बनाया है, है। मालिक तो तो अपने बंदों, बंदों से ये चाहता है कि आ, जिसको मैंने मसदूद मलाइका बनाया वो बंदा मुझसे इतनी वफा करे कि मेरा दुश्मन जिसने मुझे ये कहा था कि तू ने इस इंसान की खातिर मुझे गुमराह करार दिया मैं इसे तेरे से दूर करके दिखाऊंगा माले के कायनात ने कहा जो मेरे होंगे वो कभी तेरे रास्ते पे नहीं चलेंगे नहीं अगर हम रसूल में अगर कोई अमल करते हैं ये हमारे मालिक का फखर बनता है इबलीस पर और अगर हम नफ्स की ताबेदारी करके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोड़ते हैं तो ये शैतान का फखर बनता है ये क्या बनता है शैतान का फखर बनता है एक मुसलमान को ये जेब नहीं देता वो अमल करे जिसमें अकड़ाए, फखर करे फखर करे और ये कहे कि देख मौला मैंने कहा था ना मैं तेरे बंदों को गुमराह करूंगा और जब हम हम रोजाना जो अमाल करते हैं वो अमाल सरकार की बारगाह में पेश होते हैं सरकार की बारगाह में पेश होते हैं हमारी रोजाना की नमाजें हमारे रोजाना शब रोज जो हम उठते बैठते करते खाते पीते हैं ये सब कुछ इस्लाम की बारगाह में रोज पेश किया जाता है हजूर को तकलीफ होती है इस बात पर उनका जो उम्मती उनकी पैरवी ताबेदारी न करे हजूर को तकलीफ होती है और जो उम्मती हजूर की ताबेदारी करे ताजदार कायनत सलात सलाम खुश होते और सुकून पाते हैं खुश होते हैं और सुकून पाते हैं आजरीन मोहतरम अल्लाह पाक ने कहा ना कुल इन कुल तुम तो अल्लाह फत अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे मिलाद की महफिल जो हम जमीन पर करते हैं इसके चर्चे अरशे बरी पर हों तो अरसे बरी पर मिलाद की मजलिस के चर्चे होने के लिए हमारा अजूर का होना जरूरी है हमारा हमारा कल्ब अगर तकबुर से बड़ा होगा हमारा दिल अगर रिश्तेदारों रिश्तेदारों के ताल्लुकात से यानी हमने अपने आप को जो हमारे अक्रबा रिश्तेदार हैं उनके ताल्लुकात में हमने हुजूर की सुन्नत को ना अपनाया रिश्तेदारों के ताल्लुकात को हमने तोड़ा तो सरकार को यह अमल तकलीफ देता है, सरकार को यह अमल तकलीफ देता है अगर हम अपने कॉल फेल अमल में हुजूर की सुन्नत पे नहीं चलते तो हाजरीने मोहतरम हम कभी भी इश्क मुस्तफा की लज्जत और ईमान की हलावत और नूर कभी पा नहीं सकते आकाले सल्लतु तो सलाम की मोहब्बत आपका इश्क ईमान की हलावत ईमान की मोहब्बत ईमान ईमान का नूर उस वक्त तक हम कभी नहीं पा सकते जब तक हम अपने दिलों में हुजूर का वो फरमान है ना यूमनु अहदकुम हत्ता अकुना अहब्बा इलेह मम वालिदी व वा वलदी व नास अजमाई कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक साहब ईमान नहीं हो सकता ईमान की हलावत नहीं पा सकता मेरे इसको मोहब्बत का नूर नहीं पा सकता जब तक कि वो मुझे अपने वालदेन से अपनी आल औलाद से माल व असबाब की मोहब्बत से बढ़ के अजीज ना जाने अब माल व असबाब की मोहब्बत अगर हलाल जराए से होगी तो ये सुन्नत मुस्तफ़ा है औलाद की मोहब्बत जैसे हजूर अपनी साहबजादियों हजरत इमाम हसन हुसैन से मोहब्बत करते थे उस अंदाज में हम मोहब्बत करेंगे तो ये क्या होगी ईमान की हलावत और हजूर की ताबेदारी और पैरवी में शुमार होगी फिर अल्लाह पाक ने फरमाया व इन का लाला खुल के नदीम तुम में से तुम्हारे लिए यानी बेशक मेरा बाबू अखलाक के आला दर्जे पर फायज है यानी मेरे महबूब अखलाक के आला दर्जे पर फायदाते है। है। हैं मैंने ताइदार कायनत सलात की खिदमत दस साल फरमाई है कितनी दस साल फरमाई मैं एक अदीस पाक आपको पढ़, पढ़ के सुनाता हूँ फिर अख्तितम की तरफ हम जाते हैं कहा कि मैंने काफी साल नबी करीम सल्लाम की खिदमत का शर्क पाया आप ने कभी मुझे गाली नहीं दी कभी मुझे गाली नहीं दी ना ही कभी मुझे मारा ना ही जिड़का ना ही तुर्श रवि ना ही कभी ऐसे हुआ कि आप वसल्लम ने मुझे कोई हुक्म दिया और मैंने उसमें सुस्ती की तो आप वसल्लम ने मुझे मलामत की हो अगर आप घर वालों में से कोई मुझे मलामत करता तो फरमाते इसे छोड़ दो अगर किसी चीज पर कादर अगर किसी चीज पर कुदरत ना रखता कादर ना हो सकता ना कर लेता वो काम अपनी कम की वजह से अपनी कम सनी की वजह से या कमजोरी की वजह से तो शफकत तो फरमा देते क्या करते शफकत फरमा देते अजीन मोहतरम अल्लाह तबारक व ताला ने हमें मुख्तलि मनसब ओदे मुख्तलिफ रुतबे मुख्तलिफ मकाम अता फरमाए हैं हमारी घर के भी मामलत हैं हमारे मुख्तलिफ इधारों मुख्तलिफ जगहों पर भी रहने के मामिल हैं अल्लाह तजों को सरबरा बनाया बाज़ों को खदमत बनाया बाजों को मुलाजम बनाया जो सरबरा होते हैं उनका काम यह है कि अगर वो किसी इदारे की सरबराई करें उनके जेर इंतजाम अगर कोई लोग काम करते हों, उन काम करने वाले लोगों के साथ अगर वो हजूर की सुन्नत की पैरवी वाला अमल नहीं करता बेशक वो नमाजी हाजी हो उसे इश्क रसूल का नूर कभी नसीब नहीं उसे इश्क रसूल का नूर कभी तो नसीब नहीं, नहीं होगा अगर घर के अंदर अगर, अपने बीवी बच्चों, बच्चों के साथ शफकत वाले मामला मुलाजमीन के साथ शफकत और मेहरबानी वाले मामला उस तरह नहीं रखते जिस तरह सरवरे दोलातलाम हजरत अनस रजील के साथ फरमाते थे या जो खिदमत गार खाजमीन मुख्तल इधारों महकों में काम करने वाले थे आकात उनके साथ जैसे शफकत फरमाते थे अगर इस तरह शफकत इस तरह शफकत उन इधारों के सरबरा उन जगहों के मालिकान सरबरा होते हैं अगर नहीं करते बेशक वो हाजी हो बेशक वो नमाजी हो बेशक वो खैरात करने वाले हो बेशक वो जक़ात देने वाले हो मगर उस वक्त तक वो इश्क मुस्तफ़ा का नूर नहीं हासिल कर सकते जब तक वो हुज़ूर की सुन्नत को अपनी अमली जिंदगी में जामा नहीं पहना लेते इसीलिए अल्लाह ताला, ताला ने फरमाया कुल इनकुन तुम तो हिब्बू नू नी के मेरे अकालम के ने फरमाया

नहीं सकते बल्कि हम कभी ईमान की कहा हम कभी ईमान का जायका भी नहीं चक सकते हमारी जिंदगी ऐसी होगी हम दुनिया में आए और बगैर कुछ किए दुनिया से चले गए यानी दुनिया में आए और दुनिया में, में अजूर की तापेदारी ना कर सके अजूर की इतबा ना कर सके अजूर की जिंदगी की तरह जिंदगी गुजार न सके इस वजह से हमारा कलमा पढ़ने से हमें तो वहाँ नसीब नहीं होगी हजूर की कुर्बत में जन्नत का दरमियान सबसे आला हिस्सा है हजूर ने फरमाया जिसका अखलाक अच्छा होगा जो अखलाक में सबसे बेहतरीन होगा वो जन्नत में सबसे ज्यादा मेरे करीब होगा आखिरी वाक्य सुना के अपने गुफ्तगुओं का कर अख्तितम करता अकाल सरात तो इस्लाम की बारगाह में अर्ज थी यारसोल्ला एक औरत है बड़ी नमाजी है बड़ी परहेजगार है मगर बड़ी बद अखलाक है हजूर ने फरमाया जन्नत में नहीं जाएगी फिर इसी तरह फरमाया एक औरत बस सिर्फ अपनी जो नमाजें हैं वो पढ़ती है मगर उसका अखलाक बड़ा है सलाम ने फरमाया जन्नत में जाएगी क्या करेगी जन्नत में जाएगी मोहतरम यानी वो औरत भी जन्नत में जाएगी मगर दोजक का मुंह देख कर जाएगी क्या करेगी दोजक का मुंह देख कर जाएगी इसी तरह अदी से पाक में आता है इस एक इंसान के लिए यही गुना काफी है वो किसी को हकीर जाने किसी को गटिया जाने किसी को कम तर जाने उसके पेशे के बिना पर उसकी गुर्बत के बिना पर उसके कमजोर और तबाह होने की बिना पे, अगर कोई आदमी किसी को कम तर किसी को हकीर जानता है अकाल सलाम ने फरमाया बाकी गुना रहने दे यही गुना उसके लिए काफी है आदरी मोहतरम अल्लाह तबारक वाल हमें हकीकी हजूर की उसवा पहचानने की तोहफी कता फरमाए आदरी मोहतरम आज एक सबक आपके पास छोड़ने जा रहा हूँ शमाइल बघवी एक किताब है एक किताब है अगर हर मुसलमान को चाहिए हर कलमागो को चाहिए शमाइल बघवी को जरूर पढ़े ये किताब सिर्फ हजूर पर है अजूर हंसते कैसे थे अजूर चलते कैसे थे अजूर बैठते कैसे थे अजूर सोते कैसे थे अजूर मुस्कुराते कैसे थे सरकार खाना कैसे तनावल फरमाते थे सरकार पानी कैसे नोश फरमाते थे अजूर कंकी कैसे करते थे अजूर सर में तेल कैसे लगाते थे सरकार सुरमा कैसे लगाते थे यानी अजूर असलातम का चलना फिरना उठना बैठना ओढ़ना बिछोना ये सब कुछ इस किताब बगवी में मौजूद है इसका उर्दू तर्जमा भी मौजूद है हमें हमारा फर्ज बनता है हम अजूर को पढ़े को पढ़ के, अपने दिल को अजूर के अमल की तरफ रागब करें जब दिल रागिब हो जाएगा हाथ भी राग़ब हो जाएंगे आंखें भी राग़िब हो जाएंगी कान भी रागिब हो जाएंगे सोचे भी रागिब हो जाएंगी जुबान भी रागिब हो जाएगी यानी शबो इसके मुस्तफा में रंग जाएंगे हमारी जिंदगी की चाल डाल हजूर सलाम की चाल डाल में रंग जाएगी फिर कुछ भी हो जाए इबलीस कितना जोर लगा ले इसके मुस्तफ़ा के रास्ते हमें भटका नहीं सकता वमा